यह भूत बाजार से गुलाब के पेड़ों को खरीद लाता है और अपने घर के सामने गुलाब के पेड़ को लगा देता है। फिर भूत रोज गुलाब के पेड़ पर पानी डालता है। धीरे धीरे गुलाब का पेड़ बड़ा होने लगता है। तभी एक दिन यह हाथी कहीं से आ जाता है और उस गुलाब के पेड़ को उखाड़कर जमीन पर गिरा देता है। भूत यह सब देखता है और रोने लगता है। फिर भूत गुस्से में हाथी के पास आता है, लेकिन हाथी ताकतवर होने के कारण भूत को उठाकर जमीन पर पटक देता है। फिर भूत पुलिस को फोन लगाता है। पुलिस आती है और भूत पुलिस वालों को पूरी बात बताता है। फिर पुलिस वाले भूत की बात को मान लेते हैं और उस हाथी को पकड़कर जेल ले जाते हैं। ये क्या अभी तक आप लोगों ने इस बेचारे भूत के लिए सब्सक्राइब नहीं किया?